हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे सेप्टिलिन टेबलेट के बारे में जो हिमालय कंपनी की आती है। इसकी 60 टेबलेट की पैकिंग आती है। 250 रुपये इसका एमआरपी रहता है, 250। इसकी यूजेज की बात करें तो सेप्टिलिन के यूजेज है, ये सूजन को कम करता है। ये आपके शरीर में अगर किसी प्रकार की एलर्जी हो रही है तो एलर्जी को भी नियंत्रित करता है। इसको खांसी में भी लिया जाता है यूज में। ये श्वसन पथ को संक्रमण को ख़त्म कर देती है। अगर आपके सांस लेने में किसी प्रकार की दिक्कत हो रही है तब ये इसको यूज में लिया जाता है। ये शरीर के अंदर प्रतिरक्षा प्रतिक्रियाओं को सुधार में भी इसको यूज में लिया जाता है। बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है आयुर्वेदिक।